अस्सलाम वालेकुम गाइज़, वेलकम करती हूँ आपका अपने न्यू ब्लॉग में। ये मैं फ़्राइड चिकन बना रही थी। KFC टाइप का जो चिकन होता है ना, बच्चों को बहुत पसंद है। तो मैंने सारी सॉसेस इसके अंदर डाल दी थी चिकन के अंदर। सोया सॉस, चिली सॉस, विनेगर और काली मिर्चें और दड़ा मिर्च जो होती है वो, और इस तरह से करके सारी चीज़ें डाल दी। फिर मैंने इसको एग से कोट किया पहले। एग की कोटिंग की इस पे, फिर मैंने मैदा, ये देखें, मैदे के अंदर इसको कोट किया अच्छे से। और फिर मैं साइड में प्लेट में रखती जा रही थी, क्योंकि अगर आप इकट्ठे ही ऐसे करके रख देते हो तो फिर वो अच्छी नहीं बनती, बिल्कुल भी चिकन अच्छी नहीं बनती। तो ये देखें, मैं सारी इसी तरह से कोट करके रखती जाऊँगी इसको। और ये देखें आप, फाइनल रिज़ल्ट इसका देखें। ये फ्राई होके कितने मज़े की शक्ल आई है, इसकी लुक देखें कैसी मज़ेदार लुक है इसकी। और खाने में भी इतना ही टेस्टी था, बहुत यमी चिकन बना था, बहुत टेंडर चिकन बना था। और ये देखें, उसके बाद ये मैं फ्राई कर रही थी और बाकी जो रह गए थे उनको भी अच्छे से फ्राई किया मैंने। और उसके बाद मैंने ये दाल चावल और साथ फ्राइड चिकन खाया, बहुत मज़ा आया। और उसके बाद मैंने ये फ्रूट्स खाए, काफ़ी सारे काट के क्यूब्स में काटे, बहुत मज़े के थे। ये खा के फिर अगले दिन हम लोग ये चर्सी पे खाना खाया। ये देखें, सैलेड और रायता और साथ में ये सब्जी बहुत मज़े की थी। बहुत मज़ा आया, बहुत इंजॉय किया हमने। ओके गाइज़, अल्लाह हाफ़िज़, अपना ख्याल रखिएगा।